यो व्हाट्सअप गाइस, आज हम खेलने जा रहे फिर से फ्री फायर। और क्या मुझे जब चक्कर आ रहा है दोस्तों। कोई साहब ये लोग, मुझे गुस्सा आ रहा है यार बहुत। फ्री फायर इंडिया इस आपको पूरा बात समझ नहीं आ रहा होगा भाई, मुझे सच्ची में गुस्सा आ रहा है यार। पहले ही सही में बहुत गुस्सा आ रहा है यार। आपको समझ नहीं आ रहा होगा। देखो हम दो बंदे खेल रहे हैं अभी, ठीक है। अभी हम दो बंदे खेल रहे हैं। ठीक है, हम दो बंदे खेल रहे हैं। तब पहले बोल रहे स्कोर कौन है तुम्हारा। अरे भाई साहब, अच्छा खेले थोड़ा, ऐसा नहीं है। गया ये लेफ्ट ही करेगा। यो व्हाट्सअप गाइस, आज हम फिर से खेलने जा रहे फ्री फायर। और आपको इसका बात पता होगा। पहले हम देखो, मैं आपको शुरू से हाँ चलो स्टार्ट करते हैं। Free Fire India is set in a virtual world and is not based. चलो हम खेलते हैं, हम क्लास स्क्वाड। आज मैं लूँगा M2 और आज इनको सबक सिखाऊंगा। गया भाई यार, बोरिंग कर रहे हैं गेम भाई यार, सही में बोरिंग वाला गेम है। ओ भाई गया। अब इसको पता नहीं है इसका रूल। चलो ये बंदूक गया, 2 राउंड में ये खत्म हो जाएगा ना। 5 राउंड जीत के भाई कर देंगे पूरा गेम तमाम। क्या किया है रे भाई, 2 गोली नहीं खा गया, 4 गोली खा के मरता ना, 2 गोली खा के ही मर गया। कौन सा ऑब्जेक्ट लिया है भाई। एक राउंड दे ही देते ना।
दिया हो इसको बेचारे को। बहुत बुरा लग रहा है इसके लिए। ऐसा लग रहा है 2 राउंड जीत जाएगा। अबे मजाक चल रहा है क्या भैया? लास्ट राउंड जीतने में आ गया। इसको 1 राउंड दे ही देते हैं भाई बेचारे को। 3 राउंड दे देते हैं। अबे यार गया इसका वैसे। थोड़ा प्रैंक करते हैं यार। अबे अंदर जोन है यार। ओ यार अरे भाई इसका वाईफाई नहीं किया था। ओ भाई साहब इसका वाईफाई नहीं गया था। देख लो कितना एचपी बचा है भाई। प्रैंक कर लिया था मेरे को तो जीत गया खुद। मेरे साथ ये प्रैंक हो गया था। Justice, personally signed, sealed, and delivered. Higher level to CR rank. मैं मजाक कर लूँ क्या बोल रहे यार। एक दोस्त है स्मोकी। अबे यार ये ऑनलाइन ही नहीं है। एक बंदा ऑनलाइन है यार। अकेले रहने बोल रहे हैं मुझे। MP40 यार पैसा खर्च करना पड़ रहा है मुझे यार। चलो खेलते हैं। एक राउंड जीत गए। मुझे टोटल अब 4 राउंड जीतना है। भाई ये देख लो कि
इतना एचपी में भी मैं किसी को मार रहा हूँ भाई साहब। इतना एचपी में भी तो ऐसे नहीं करेगा। भाई बच गए। अबे गया है नहीं भाई, ये खुद एलिमेंट होने आया है भाई। मुझे बस 2 राउंड चाहिए फिर मैं विनर हो जाऊंगा। मुझे यहाँ जाना है, यहाँ। गया, इसका नेट गया है। मुझे लगा कि मुझे ही देख रहा है भाई यार। फिर से यही लेते हैं। कोई क्रिसमस नहीं बनेगा। गया। Justice, personally signed, sealed, and delivered. इसके लिए तो एक लाइक मिलता है। चलो चलो हम मिलते हैं नेक्स्ट संडे को। इसके लिए बाय बाय। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब करके उसका बेल आइकन दबा देना। चलो हम मिलते हैं दूसरे वीडियो में। ओके बाय।